हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रुवट्टा जौनपुर। आज हम लोग डॉक्टर विलियम बोरिक के मटेरिया मेडिका के इपिकाक 30 या 200 सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। मोबाइल नंबर 91 40 48 21 04 99 35 67 360 44 93 365 24 24 4। उसमें रिस्पिरेटरी या श्वास रोग के बारे में कठिन सांस, सीने में लगातार सिकुड़न, दमा प्रतिवर्ष, कठिन लघु सांस का आक्रमण, बराबर छींकते रहना, जुकाम, साए साए वाली खांसी, खांसी लगातार तीव्र, हर माह सांस में छाती बलगम से भरी मालूम पड़े मगर खांसने पर कुछ न निकले, बुलबुले उठने जान पड़े, खरखराहट, दम घोंटने वाली खांसी, बच्चा कड़ा पड़ जाए, चेहरा नीला हो जाए, कुकुर खांसी, नाक और मुंह से खून निकले, मिचली के साथ फुफ्फुस से खून बहना, सिकुड़ा सा लगे, खड़खड़ाती खांसी, क्रुप खांसी, जरा से परिश्रम से मुंह से खून निकले, मिलीफोलियम 30 या 200 देने से लाभ होता है। आवाज़ भारी, खासकर जुकाम के बाद, पूर्ण स्वरलोप, खांसी, बुखार, उल्टी, सांस फूलना, टट्टी में एकोनाइट 30 या 200, इपिकाक 30 या 200, ब्राइनिया 30 या 200, रस्टाक्स 200, चाइना आर्थ 30 या 200, चाइना आर्थ 30 या 200, आर्सेनिक अल्बा 30 या 200 बारी बारी से देने से बहुत जल्दी खांसी, उल्टी, बुखार, टट्टी में बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। इसमें ड्रोसेरा 200 काली खांसी में, रात में ज़्यादा खांसी आए, काकस कैक्टाई 30 या 200 दिन भर खांसी आने पे देने से बहुत जल्दी काली खांसी भी ठीक हो जाती। एक दिन 24 घंटा दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला दें। तीसरे दिन से आज और कल परहेज कर लें, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला। तीसरे दिन से दाल, रोटी, पानी उबाला 1 हफ्ता खाए तो उससे खांसी, बुखार, टट्टी, जाड़ा, छींक आना, प्यास लगना, सांस फूलना, सब रोग में बहुत जल्दी फ़ायदा होने लगता है। इसमें थोड़ा परहेज करने से बहुत जल्दी फ़ायदा मिलने लगेगा। खांसी बिल्कुल 1 हफ्ते में नॉर्मल ठीक हो जाएगा, कंप्लीट। उसमें ट्यूबरकुलिनम 1000 या 10,000 नंबर वीकली 5 बूंद रात में खाने के बाद, फिर 10 मिनट बाद फिर 5 बूंद लेने से खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती। ज्वर या फीवर, विषम ज्वर जो अनियमित रूप से आए, कुनीन के बाद हितकर है। कम से कम सर्दी और अधिक गर्मी, मितली के कय और सांस कष्ट के साथ आए, खाने पीने की भूलों से स्वर फिर लौट आए, नींद या स्लीप, खुली आँखें सोने के काल में, नींद लगते ही सभी अंगों में झटके आए, इग्निसिया 200 देने से लाभ होता है। हाथ पांव या एक्सट्रीमिटी, शरीर फैल कर अकड़ जाए, इसके बाद बाजुओं में आक्षेपपूर्ण झटके आए, चर्म या स्किन पीला ढीला, आँखों के चारों तरफ नीला घेरा, बाजरे के दाने जैसे, घटना या बढ़ना, मॉडलिटीज बढ़ना, नियत समय पर बछड़े का मांस खाने से, तर गर्म हवा से लेट जाने से आराम हो जाता, रोग बढ़ जाता है। तर गर्म हवा से लेट जाने से रोग बढ़ता है। नियत समय पर बछड़े का मांस खाने से संबंध या रिलेशनशिप तुलना कीजिए। कंपैरेटिव स्टडी में एंटीमोनियम
30 या 200 एंटीमोनियम टार्टेरिकम देने से यह खार शक्तिशाली कृमिनाशक परंतु सूक्ष्म कीटाणुओं को नहीं मारता। कीटाणुओं के कारण आई स्थितियों के लिए महाऔषधि इसमें सेंटोनाइन 30 या 200 और सिना 30 या 200 देने से बहुत जल्दी लाभ हो जाता है। कीटाणुओं के कारण आई हुई पेचिस या और पायरिया की चिकित्सा में लाभदायक। एमेंटिन हाइड्रोक्लोराइड 2x मरोड़ के साथ होने वाले पतले दस्तों, पेट दर्द और मितली के लिए हितकर। खून थूकने और अन्य रक्तस्रावों में तुलना करें। जिलाटिन 30 या 200 खून के जमने पर इसका गहरा असर। आर्सेनिक अल्बा 200, कैमोमिला 30 या 200, पल्साटिला 200, टार्टारिमेटिन 30 या 200, स्क्विला 30 या 200, कन्वल्वुलस 30 या 200, आंत्रशूल और अतिसार टाइफा लेटिफोलिया 30 या 200, पेचिस, अतिसार और गर्मी के मौसम की तकलीफ़ें। यूफोर्बिया हाइपेरिसिस फोलिया 30 या 200, इपिका के बहुत समान। इसमें फेफड़ों, आमाशय, अतड़ियों और स्त्री जननेंद्रियों में क्षोभ पाया जाता है। लिपिया मैक्सिकाना दमे और पुराने ब्रोंकाइटिस की सूखी निरंतर होने वाली खांसी। दमे की तुलना करें। ब्लाटा ओरिएंटलिस 30 या 200 देने से बहुत जल्दी लाभ होता है या क्यू नंबर देने से। शामक एंटीडोट आर्सेनिक अल्बा 200, चाइना 30 या 200, टबेकम 30 या 200 देने से लाभ होता है। पूरक या कॉम्प्लीमेंट्री में क्यूप्रम थर्मेट 30 या 200, आर्निका 30 या 200 देने से लाभ होता है। मात्रा डोज 3 से 200 शक्ति।